بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کی یہ پریس میٹنگ بنگلور شہر کے قدیم ترین دینی ادارے مدرسہ عربیہ سراج العلوم کے دوسرے جلسہ دستار بندی کے موقع پر آج یہ پریس میٹ ہو رہی ہے۔ مدرسہ عربیہ سراج العلوم بنگلور شہر کے قدیم ترین اداروں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ باقاعدہ اس کا افتتاح 1965 میں ہوا، حالانکہ اس کی خدمات 1962 سے شروع ہو چکی تھی۔ یہ ادارہ مکتب سے شروع ہوا، دو ڈھائی گھنٹے اسکول میں پڑھنے والے بچے مدرسے میں حاضر ہو کر مذہب کی بنیادی تعلیم سے آراستہ ہوتے ہیں۔ اس نظام کے تحت یہ مدرسہ شروع ہوا، اور اس زمانے میں یہاں آبادی بھی کم تھی اور مساجد بھی کم تھے، علماء حفاظ کی تعداد بھی بہت کم تھی۔ ایسے ماحول میں 1962 میں 62 میں حضرت مولانا مختار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہاں بنگلور کی دعوت پر تشریف لائے، اور یہاں آپ نے مشکات العلوم میں حفظ کے شعبے میں کچھ مہینوں تک خدمت انجام دی۔ پھر بارلین مسجد میں آ گئے اور یہاں امامت بھی کی، اور امامت کے ساتھ بچوں کو پڑھانا شروع کیا۔ ان کے پڑھانے کا انداز اس زمانے میں اتنا نرالا تھا، انوکھا تھا، کہ بچے پڑھنے والے جب گھروں میں پہنچتے تو ماں باپ نمایاں تبدیلی محسوس کرتے۔ ان ماں باپ کا، محلے کے اور لوگوں کا تقاضا ہوا، مسجد کے صحن میں چلنے والا یہ ادارہ اس عمارت میں منتقل ہو گیا۔ یہاں جگہ ناکافی ہوئی تو مزید چار کمرے اور تعمیر کیے گئے، ہاتھوں ہاتھ لوگوں نے تعمیر کرا دیا، اور پھر یہاں باقاعدہ عمارت کا افتتاح حضرت مولانا ابو سعود احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو امیر شریعت اول تھے، دارالعلوم سبیل الرشاد کے بانی و محتمی میں اول تھے، آپ کے ہاتھوں سے نئی عمارت کا افتتاح عمل میں آیا۔ ایک اور عالم دین تھے یہاں بنگلور میں، جنہوں نے ہیبالڈ سے آگے بوب سندر میں نور الہدا قائم کیا تھا، حضرت مولانا عبد التواب صاحب مفتاحی، ان کے ذریعے مدرسے کا افتتاح ہوا تھا، عمارت کا افتتاح امیر شریعت اول کے دست مبارک سے عمل میں آیا تھا۔ الحمدللہ یہاں کی تعلیم کا چرچا اتنا زیادہ ہوا، جگہ کم اور طلبہ کی آمد بہت زیادہ ہوئی، تو مکتب میں داخلے کے لیے قرآن اندازی کے طریقے کو اپنایا گیا، اور یہ سلسلہ زمانے تک چلا قرآن اندازی کا، اور قرے کے ذریعے بچوں کا انتخاب ہوا کرتا تھا۔ 800-900 بچے مختلف شفٹوں میں یہاں تعلیم حاصل کیا کرتے تھے۔ شدید تقاضا ہوا، شعبہ بالغان شروع کیا گیا، اور تقاضا بڑھا تو ایک نیا شعبہ شروع کیا گیا، شعبہ اطفال کے نام سے، جو 10 بجے سے 12:30 بجے تک چلا کرتا تھا۔ یہ شعبہ اطفال ان بچوں کے لیے تھا جو اسکول نہیں جایا کرتے تھے، جن کی عمر 5 سال 6 سال ہوتی تھی، اس زمانے میں داخلہ اسکولوں میں 5 سال میں ہوا کرتا تھا۔ تو الحمدللہ شعبہ مکتب کی تعلیم اتنی معیاری ہوئی، اس سے پہلے مساجد میں چلنے والے مکاتب میں نصاب نہیں تھا، نظام نہیں تھا۔ سراج العلوم نے نصاب بنایا، نظام بنایا، تعلیم کے ساتھ تربیت پر خاص توجہ دی، اور امتحان کے نظام کو مضبوط کیا، اور سالانہ امتحان میں اچھے نمبرات سے کامیاب ہونے والوں کے لیے انعامی جلسے منعقد کیے، قیمتی انعامات سے نوازا،
कुरान और निसाब की तकमील करने वालों के लिए सनद देने का निज़ाम शुरू किया। एक अजीब व गरीब समा था उस जमाने में, और आज भी यहाँ के पड़े हुए उस जमाने में कहीं भी होंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको वो सारी चीज़ें अजबर होंगी। और ये मकतब इंतहाई अनोखा निराला, सबसे बढ़कर मकतब के अंदर उर्दू जबान की तालीम को रिवाज दिया। जमीयतुल्मा हिंद का मुरतब करदा निसाब, लड़कों के लिए दीनी तालीम का रिसाला 5 हिस्से, लड़कियों के लिए इस्लामी कोर्स 5 हिस्से, और फिर दोनों को मुश्तरका तौर पर तालीमुल इस्लाम अव्वल दुवम, ये उर्दू का निसाब था जिसके जरिए बच्चे दीन की बुनियादी तालीम हासिल कर लिया करते थे। यह निज़ाम पूरी तंदुही के साथ और बेदार मगजी के साथ, यानी दीगर मसाजिद को इससे एक तहरीक मिली कि मसाजिद के अंदर मकतब यूं चलना चाहिए। आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि जामिया मजलिसे मिलिया, जो बेंगलोर की एक कदीम तरीन तंजीम है, उस ज़माने में उन्होंने ये शर्त लगाई कि जो लोग सिराजुल उलूम के तरीक़े को हासिल करें और अपने इदारों में उस तरीके के मुताबिक मकतब की तालीम दें तो 250 रुपये उन्हें तोहफे में हर माह दिए जाएंगे, जो उनकी तनख्वाह से अलग होंगे। ये निज़ाम कई साल तक मजलिस मिलिया वालों ने चलाया और मकातिब का निज़ाम दुरुस्त होता चला गया। लोगों का तकाजा बढ़ा के हिफ्ज की तालीम यहाँ शुरू हो। लोगों के तकाजे पर 1970/6 में यहाँ हिफ्ज की तालीम शुरू हुई, और अल्हम्दुलिल्लाह आज 50 साल से ज़ायद हो गए। इस हिफ्ज के शोबे से 80/2 बच्चे मुकम्मल हिफ्ज कुरान मजीद मुकम्मल करके फारिग हुए। इदारे में चूंकि जगह नहीं और इदारे के बानी वो मोहतमिम अलग से जगह खरीद कर मदरसा बनाने का मिजाज नहीं रखते, उनका मिजाज था कि जो वक्त तामीर में लगे वो तालीम में लगना चाहिए, वो तालीम में लगे रहे। हिफ्ज का एक शोबा उस ज़माने से चला, आज तक चल रहा है, जिसमें 15 बच्चे होते हैं। तकाजे पर शोबे नाजिरा क़ियाम ताम के साथ 15 बच्चों का रखा, बाकी और निज़ाम आगे नहीं बढ़ाया गया। 76 में हिफ्ज शुरू हुआ और 1980/6 में दारुल उलूम देवबंद का एक मुअक्कर वफ़्द, जिसमें मुल्क के अकाबिरीन शामिल थे, मुल्क का दौरा करते हुए बेंगलोर पहुंचा तो उनकी आमद से फ़ायदा उठाकर एक जलसे दस्तारबंदी 1986 में मुनाकिद किया गया, जिसमें 13 बच्चों की दस्तारबंदी हो चुकी। बाकी और बच्चों की दस्तारबंदी के लिए ना मोहतमिम कभी तैयार हुए, ना इदारा आगे बढ़ा। अब अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ तकाज़ों की बुनियाद पर ये 14 जनवरी आने वाली इतवार को मस्जिद बारलेन में, जहाँ ये मदरसा वाक़े है, वहाँ सुबह 10 बजे से जहर तक ये जलसे दस्तारबंदी मुनक़िद होने जा रहा है, जिसमें हज़रत मौलाना सैयद महमूद असद मदनी साहब दामद बरकातुहुम, सदर जमीयतुल्मा हिंद और हज़रत मौलाना मुफ्ती शब्बीर अहमद साहब उस्ताद हदीस और फ़कीह जामिया कासमिया शाही मुरादाबाद, ये दोनों बाहर से तशरीफ़ ला रहे हैं। बाकी हमारे मकामी अकाबिरीन में हज़रत अमीर शरीयत हज़रत मौलाना सगीर अहमद ख़ान साहब दामद बरकातुहुम, हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शुएबुल्ला ख़ान साहब, हज़रत मौलाना मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन साहब और हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद कलीमुल्ला साहब, हज़रत मौलाना मुफ्ती रशीद अहमद साहब परनामबेट से तशरीफ़ ला रहे हैं। इस इदारे में हिफ्ज का इफ्तिताह आपके दादा हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूदुल हसन साहब परनाम भट्टी रहमतुल्लाह अलैह की दुआओं से हिफ्ज का इफ्तिताह अमल में आया था। उनके फर्जंद हज़रत मौलाना मुफ्ती सईद अहमद साहब जब तक बाहयात रहे इदारे से ताल्लुक़ रहा, अब उनके फर्जंद मुफ्ती रशीद साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। और हमारे सिटी के सिटी जामे मस्जिद के इमाम व ख़तीब हज़रत मौलाना मकसूद इमरान साहब रशादी दामद बरकातुहुम,
हमारे दोस्त और साथी जमीयत उलमा कर्नाटक के जनरल सेक्रेटरी हजरत मौलाना मुफ्ती शमसुद्दीन साहेब बजली कासमी, ये हजरात शरीक इजलास होंगे। एहतमाम किया गया है सिराजुल उलूम में जितने असातिज़ा ने खिदमत की है हिफ्ज में या दीगर शोबों में, उन तमाम को इस मौके पर याद किया गया है और सबों ने बखुशी हाजिरी का वादा किया है। सिराजुल उलूम के पढ़े हुए लोग भी बहुत खुशी से मुश्ताक हैं कि जलसे में हाजिर हों। इंशाल्लाह ये तकरीबन 60/7 बच्चों की दस्तारबंदी होगी और उन्हें तोहफों से नवाजा जाएगा और सिराजुल उलूम की भी खिदमात तफसील से रखी जाएंगी। एक मजल्ला भी इस मौके पर उसका इजरा अमल में आएगा जिसमें सिराजुल उलूम की पूरी तारीख, इसके बानी व मुहतमिम की तारीख पर मुश्तमिल वो मजल्ला होगा। एक कमेटी है जो बहुत पहले से है, मेरे दाएं जानिब जनाब सलाहुद्दीन साहब हैं, ये इस इदारे के मौजूदा सेक्रेटरी हैं। मौलाना अबरार अहमद साहब कासमी वो इदारे के मोहतमिम हैं और जनाब ज़बीहुल्ला साहब वो मेंबर हैं। इधर जनाब जमील अहमद साहब वो भी मदरसे के ट्रस्टी मेंबर हैं। जनाब कारी मुमताज़ अहमद साहब मदरसे में नाज़िम तालीमात हैं और जनाब अजमत साहब ये भी मेंबर हैं, बाकी असातिज़ा हैं। अब हमारी गुजारिश है, हमारी आवाज़ जो लोग सुन रहे हो, देखेंगे या सुनेंगे, उन सब से गुजारिश है कि इस इजलास में जो मस्जिद के अंदर नूरानी व इरफानी अपने मुल्क भर के अकाबरीन की शमूलियत के साथ होने जा रहा है, इसमें तशरीफ़ लाएं, शिरकत करें, इदारे की हौसला अफजाई फरमाएं। और तलबा जी, चूँकि तकरीबन 48 साल के बाद ये इजलास हो रहा है तो फारिगीन में दो चार ऐसे हैं जो दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उनके बच्चे आएंगे, वो अपने बाप का इनाम लेंगे, तो एक अजीब व गरीब इजलास है 48 साल के बाद हो रहा है। तो हमारी गुजारिश है कि अहबाब जो भी सुन रहे हैं, सुनेंगे, देखेंगे, इजलास में तशरीफ़ लाएं और हौसला बख्शें। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला जिन इखलास के साथ ये इदारा कायम किया गया, अल्लाह उस इखलास की बदौलत इसे क़ियामत तक जारी व सारी रखने के फ़ैसले फरमाए, यहाँ के फैज़ को जारी व सारी फरमाए, आमीन। इदारे का मिजाज नहीं था जलसे जुलूस का, वो एक इजलास उस मुअक्कर वफ्द की आमद से फ़ायदा उठाते हुए कर लिया गया। अब चूंकि उसके बाद ऐसा मौका आया भी नहीं, उन मोहतमिम साहब ने ज़रूरत भी नहीं महसूस की, वो काम में लगे रहे, वो जलसे जुलूस से कोसों दूर रहा करते थे, नहीं हो सका। उनके इंतकाल को भी 12-13 साल हो गए, नहीं किया गया। अब इसके मुआविनीन जो है, वो मुआविनीन का तकाजा है, फारिगीन का तकाजा है, तो एक इजलास ये करने जा रहा है। अब आगे अल्लाह मालिक है, चूंकि एक तारीख थी इसकी, वो लोगों के सामने आ जाए, 50-60 साल तारीख, तो उस ज़माने में मदारिस कायम करना और उसको चलाना ये बड़ा मुश्किल काम था। बड़े मुजाहदों से गुजर करके इदारा यहाँ तक पहुँचा है। आज अल्हम्दुलिल्लाह माहौल है, बल्कि लोग ज़रूरत समझ के मकातिब में आ रहे हैं। वो ज़माना वो था कि लोग जो है मकातिब की तरफ, मदारिस की तरफ मुतवज्जे नहीं थे। हमें याद है कि यहाँ तरावी पढ़ाने के लिए बाहर से बुलाया जाया करते थे, तो बाहर से लोग आके तरावी पढ़ाया करते। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह हर महल्ले में हुफ्फाज़ बड़ी तादाद में मौजूद हैं।